लो भाइयों, आज सुबह ही सुबह पानी चला रहा हूँ बाग में। ये सरसों है और इसी में बाग है। ये देखिए, ये आम का बाग है। और फरवरी में इसमें मोहर आएगा। हमारे यहाँ मोहर कहते हैं, जो आम का फूल होता है उसे। ये पानी चल रहा है अपने सरसों में। मिट्टी रेतीली है हमारे यहाँ, बिल्कुल रेत रेत है एकदम। ये सरसों है हल्की हल्की, बहुत कम जमाव हुआ था इसमें सरसों का। हल्की है सरसों, बाग है इसलिए हल्की है, क्योंकि बड़े पेड़ हैं बाग के काफ़ी ज़्यादा। और बताइए आप लोग, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगली वीडियो के लिए।